देखो ये दादी इस प्लास्टिक की बोतल को काटकर अपने लिए एक कंगन बनाती है। तभी इनका बेटा वहाँ आ जाता है और दादी को डांटने लगता है और कंगन को भी कैंची की मदद से काटकर फेंक देता है, जिससे दादी को बहुत बुरा लगता है और वो रोने लगती है। फिर ये आदमी इस लड़की के कान में कुछ कहने लगता है, जिसके बाद ये लड़की लकड़ी का टुकड़ा उठाकर कुछ कलाकारी शुरू कर देती है। पहले वो लकड़ी पर 2 गोले बना लेती है, फिर उसे आरी की मदद से काट लेती है और उस पे पेन से कुछ डिजाइन बना लेती है और उसकी कटिंग करने लगती है। लास्ट में इस लड़की ने जो कमाल कर दिखाया है उसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप भी अपनी माँ से प्यार करते हो तो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में आई लव मॉम जरूर लिखो। देखो इस लड़की ने कितना सुंदर कंगन बनाकर दादी को गिफ्ट कर दिया।